तो गाइस ये है आपको नॉइज का कलर फिट क्यूब, जिसको मैं आज यहाँ पे 12 घंटे के लिए गाइस डालने वाला हूँ इस मग में, जिसके अंदर आप देख सकते हो पानी पूरी भरी हुई है। और गाइस टाइम की बात करेंगे तो अभी आपको यहाँ पे हो रहा है 9:30, जो कि गाइस आपको यहाँ पे रात के हैं 9:30 PM। तो गाइस ये है हमारा स्मार्ट वॉच। हम लोग देखते हैं गाइस, हम लोगों ने सुना है कि स्मार्ट वॉच यहाँ पे गाइस वाटर प्रूफ होते हैं। तो गाइस आज हम लोग डालकर इसको देखते हैं 12 घंटे के अंदर कैसी रहती है इसकी परफॉर्मेंस, क्या ये दोबारा यहाँ पे पावर ऑन होता है या नहीं। बाकी अभी तो आपको ये चार्ज भी है, मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ। तो बस अभी तो पावर ऑन आप देख सकते हो। और इसकी चार्जिंग की बात करें तो चार्जिंग आपको इसकी फुल है, आप देख सकते हैं। तो हम लोग इसको गाइस सब डालते हैं सीधा सीधा अपने मग के अंदर। और गाइस हम लोग इसको सीधे सीधे आपको यहाँ पे सुबह के 9:30 में यहाँ पे निकालेंगे इस मग से बाहर। 2000 years later. तो गाइस आप देख सकते हैं कि अभी जो हमारा टाइम हो रहा है वो गाइस आपको यहाँ पे 9:35 है। और कल आप लोगों ने देखा होगा इस यहाँ पे 31 अगस्त दिखा रहा था, बट आज गाइस यहाँ पे 1 सितंबर है। तो गाइस फाइनली हमारे स्मार्ट वॉच को यहाँ पे पानी के अंदर हो चुके हैं आपको गाइस यहाँ पे 12 घंटे। तो हम लोग देखते हैं कि गाइस क्या ये सच में खराब हुआ है, अभी भी स्टिल वर्किंग है गाइस। तो गाइस ये तो अभी पावर ऑन है डेफिनेटली गाइस, काफी मतलब ये वाटर प्रूफ होते हैं ये स्मार्ट वॉचेस, आप देख सकते हो। और कुछ महंगा स्मार्ट वॉच नहीं, आपको 1500 के आसपास आता है। नॉइज का कलर फिट क्यूब है, हल्का सा इसका टच रिस्पॉन्स कम कर रहा है क्योंकि अभी इस पे आपको वहाँ पे पानी है। तो मैं पानी को थोड़ा सा हटा कर देखता हूँ। तो डेफिनेटली गाइस अभी भी ये वर्क कर रहा है और मेरे को कोई भी इसमें दिक्कत नहीं आ रही। बस हल्का सा ये पानी है इसलिए काम नहीं कर रहा, बट पानी को मैं जैसे यहाँ पर फुल्ली क्लीन कर देता हूँ तो वैसे आप देख सकते हो ये फुली वर्किंग कंडीशन में है। तो डेफिनेटली गाइस स्मार्ट वॉच जो होते हैं वो आपको यहाँ पे वाटर प्रूफ होते हैं, ये आपको मानना पड़ेगा यहाँ पे। तो मैंने गाइस इसको रात भर पानी में रखा है बट फिर भी ये यहाँ पे आपको काम कर रहा है। तो डेफिनेटली ये वाटर प्रूफ तो है, ये मानना पड़ेगा हम लोगों को। और ये मग पूरा फुल था, आप देख सकते हो। मेरे को लगता है 1/2 फीट के आसपास यहाँ पे इसमें पानी थी, बट ये काफ़ी अच्छे से परफॉर्म किया है। इसकी वाटर प्रूफिंग टेस्टिंग यहीं पे खत्म होती है। तो इसलिए वीडियो अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक कर दिए, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दिए, उस बेल आइकन को प्रेस कर दिया ताकि जब भी मैं इस तरह की और भी नई वीडियो डालूं तो बस उसका नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। तो भाई चलिए वीडियो देखने के लिए थैंक यू। जय हिंद, वंदे मातरम।